ओके एवरीवन, क्वेश्चन नंबर 20 फर्स्ट करेंगे। लास्ट टाइम हमने क्वेश्चन नंबर 20 किया, नाउ क्वेश्चन नंबर 21। अगेन गुड क्वेश्चन। We had started with the type 3 questions in the previous lecture, in which they don't give you opening balance sheet, and we will be preparing opening balance sheet in the right working out. Why do we prepare opening balance sheet? Because if we don't know the opening position, how can we find out the closing position? Okay, so we will prepare opening balance sheet. Next, again, Lalit Kala Kendra, Mumbai gives you the following information for their ended 31st March 2013. 31st March 2013. Dhan dena. ठीक है? Then you are required to prepare income and expenditure account for the year ended 31st March 13 and the balance sheet as on that date. दो चीजें करनी। They are given you opening balances. This will be on right two balance brought down, cashier and cashier bank. These balances are of the previous year. Then again, cashier and cashier bank. ये जो है, this is opening assets. लॉकर एंड इंट्रेंस फीस। इंट्रेंस फीस के बारे में कुछ लिखा है क्या? नहीं। 50% ऑफ द इंट्रेंस फीस टू बी कैपिटलाइज। लास्ट एडजस्टमेंट देखो, फोर्थ एडजस्टमेंट, 50% ऑफ द इंट्रेंस फीस टू बी कैपिटलाइज। 50% कैपिटल में ऐड करेंगे एंड रिमेनिंग 50% हम इनकम में ऐड करेंगे। रिसीव फ्रॉम ड्रामा, उस साइड पेमेंट फ्रॉम ड्रामा रहेगा। देखो, एक्सपेंसेस फॉर ड्रामा 7850 इज द रिसीट, पेमेंट इज 3350। हम नेट करके लिखेंगे, राइट? हम नेट करके लिखेंगे, जानबूझ के नेट करके लिखेंगे फॉर द सेक ऑफ प्रेजेंटेशन। उसके बाद सेल ऑफ ओल्ड न्यूज़पेपर, रिसीव फ्रॉम ड्रामा, लीगेसीज। एडजस्टमेंट नंबर टू इज द इंसल्ट। ये इंसल्ट है हमारा, क्यों? लीगेसीज एनीवेज वी ऑलवेज कैपिटलाइज, ठीक है? सो वो उन्होंने कैपिटलाइज करने को बोला, कोई जरूरत नहीं थी। मिसलेनियस एसेट्स, पेमेंट साइड पे स्टेशनरी, फर्नीचर परचेस, फिक्स असेट, इन्वेस्टमेंट्स, फिक्स असेट्स या असेट्स, एक्सपेंसेस माइनस करेंगे रिसीट से टू फाइंड आउट नेट रिसीट्स, पोस्टेज एंड टेलीग्राम एक्सपेंस, मैगजीन्स एक्सपेंसेस, सैलरीज एक्सपेंसेस। सब पेमेंट होने के बाद यू आर लेफ्ट विथ कैश एंड बैंक। कैपिटल फंड एट द बिगिनिंग ऑफ द ईयर इज 10,800। कैपिटल फंड एट द बिगिनिंग ऑफ द ईयर। I will still prepare opening balance sheet. Why? Just for my confirmation. Legacies to be capitalized, outstanding salary, 50% interest fees. Let's start. How will you prepare opening balance sheet? How will you prepare opening balance sheet? कोई मुझे बोल सकता है opening balance sheet में कौन-कौन सा items आएंगे? Right. Additional information में they have given you one item of the opening, that is capital fund at the beginning of the year. Except that there is no other item. Recent payment में receipt side पे, right? Recent payment में receipt side पे, these two items are of the previous year. They are the assets. Except cash in hand and cashier bank at the beginning of the year, उसके सिवा कोई भी receipt में previous year का कुछ भी mention नहीं है, payment side पे भी previous year का कुछ भी नहीं है। Working note लिखो, WN. Working note. Opening balance sheet.
ओपनिंग बैलेंस शीट। ओपनिंग बैलेंस शीट रिसीव साइड पे जो है वो असेट में लिखो, पेमेंट साइड पे जो प्रीवियस ईयर का है लाइबिलिटी में लिखो, रिसीव साइड पे कैश इन हैंड कैश एट बैंक। कैश एट बैंक कैश इन हैंड इज 1300, कैश एट बैंक इज 9500, टोटल इज 10,800 एंड विच इज इक्वल टू कैपिटल। Which is equal to capital. वही capital दिया है? Yes. The opening balance sheet time pass है. Opening balance sheet time pass है. ठीक है, this is your opening balance sheet. इसमें से this will cancel with this. 9,500 will cancel with this. And opening capital, closing capital बोल के liability में inner column में आएगा. ठीक है? Let's start. ठीक है? Time pass opening balance sheet है. Time pass opening balance sheet है. आगे. You're good. Next. ठीक है, therefore working note हुआ, उसके बाद income and expenditure account. इनकम एंड एक्सपेंडिचर So, next, Krista? Yeah. Expenditure, income. Then comes balance sheet. So, balance sheet.
इट्स लाइबिलिटीज एंड असेट्स. बैलेंस शीट, लाइबिलिटीज एंड असेट. लेट्स स्टार्ट एवरीवन. ओपनिंग बैलेंस शीट बिकम्स क्लोजिंग बैलेंस शीट एक्सेप्ट कैश एंड बैंक बैलेंस. असेट साइड पे कैश बैंक बैलेंस विल नॉट कम इन द क्लोजिंग बैलेंस शीट. प्रीपेड एक्सपेंसेस विल कम इन एक्सपेंस साइड. ओपनिंग स्टॉक विल कम इन द एक्सपेंस साइड. लाइबिलिटी में एडवांस सब्सक्रिप्शन विल कम ऑन द इनकम साइड. अदरवाइज रिमेनिंग बैलेंस शीट कम्स इन द क्लोजिंग बैलेंस शीट इनर कॉलम. सो ओनली कैश कैपिटल कैपिटल फंड opening balance 10,800. Then again two balance brought down. Okay, locker rent and 500 by locker rent 500 income. Then uske baad entrance fees 50% capitalized 50% income. Interest fees 50% income. 1,900 का 50% 950 income. 950 income and 950 capital fund. Interest fees. Adding income, adding capital. 50% income, 50% capital. Again, sale of old newspaper 150 income. Sale of old newspaper. Sale of old newspaper, which is 150. Sale of old newspaper 150. Then again receipts from drama by receipts from drama. Receipts from drama, which is 7850. 7850. Then inner column में लिखो, inner column में लिखो, फिर payment minus करेंगे. उसके बाद legacies obviously capital में add होगा 11,000. लिखने की जरूरत नहीं थी, वो हमारा insult है. Then आगे miscellaneous receipts 800. By miscellaneous receipt, जगह रहने देना फिर लिखना 800. Then again next stationery expenditure. कोई consumption वगैरह opening stock plus purchase less closing stock कुछ नहीं है. To stationery. So, जितना पेमेंट है उतना कंज्यूम्ड है. इसका मतलब कितना 500. Then during the year you purchase furniture of 5000 add in assets. कितने का फर्नीचर है राइट 5000. Furniture 5000. Then investments 10,000. कोई depreciation वगैरह नहीं है. Investment 10,000. Then उसके बाद expenses of drama 3350 receipt से minus करो.
3350, which is 500, which is 500, 4500, 4500. Then next, postage and telegram, 250. Postage and telegram, 250. Then, उसके बाद magazines and newspaper 400. Magazines and newspaper are 400. Then salaries 2200. Outstanding salaries के कुछ तो adjustment है शायद से, या तो inner column में 2 salaries. कितने की salary है देखो, 2200. And सब payment होने के बाद you are left with cash in hand, cash at bank 311,000. Three hundred and eleven thousand. ठीक है, Then उसके बाद adjustments, capital fund at the beginning of the year, it's information. Legacies to be capitalized, ये insult है हमारा. Then, ये मेरा इंसल्ट है. Then, outstanding salaries, add in expense, add in liability. 50% interest fees कर दिया, 300 expense में ऐड करो, add 300. Add in expense 2500, add in expense 300, total expense हो गया 2500, add in liability. ठीक है, next. Therefore, जस्ट बैलेंस करने अब. फिफ्टी, हंड्रेड, हंड्रेड, वन कैरियर, सिक्स, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस फाइव, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन प्लस एट, ट्वेंटी नाइन, टू कैरियर, six. Six thousand 900. Then zero z. Acha, kitna hoga? Let me find out. 50. 50 plus 50, 100, one carried, 6, 8, 12. 12 plus 5, 17, 17 plus 2, 19, 1 carried, 3, is it 3320? Huh, 3250, perfect, 2 surplus. Capital fund mein add hoga, 3250. Fifty plus 50, 100, one carried. 9 plus 9, 18.
22 carried, 2 carried 12, 12 plus 11, 23, 23 plus 3, 26. Capital fund is 26,000 plus 300. is capital fund. ठीक है, आगे. Therefore, ट्वेंटी पे कैसे डाली होगा रे भाई? 300 then 15 plus 11 26 yes good simple question tha kuch time pass question tha time pass नहीं निधि निधि 1750 डेफिसिट कैसे आया तेरा? सरप्लस आना चाहिए. निधि चेक कर तेरा आंसर. दिस इज योर इनकम एंड एक्सपेंडिचर. चेक कर किधर गलत गया. हाँ बराबर है. नहीं मैं निधि की बात कर रहा हूं. निधि चेक चेक योर आंसर व्हाई इट इज रॉन्ग. ठीक है हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन आगे. क्वेश्चन नंबर 21 डन. क्वेश्चन नंबर 22 Following is the recent payment account and the additional information of the Jeevandeep Hospital Pune. Prepare income and expenditure account and the balance sheet for the year ended 31st March 2013. 12-13 is the current year. Recent payment they are not given balance sheet. Hum karenge. Oh, this is previous year. Opening balance. Subscription. Previous year. Current year, next year. So even though you have received 2,35,000, ध्यान देना. Receipt is 2,35,000. Income is not 2,35,000. उसमें से 1,90,000 जो इस ईयर का वो income है. मैं ये 10 बार बोल रहा हूँ, because you should understand the difference between receipt and income. Receipt is not income. So 1,90,000 is income. 15,000 is of the previous year. मतलब ओपनिंग असेट में मिनिमम 15,000 चाहिए रिसीवेबल के. आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन मिनिमम 15,000 चाहिए ओपनिंग बैलेंस शीट असेट में. जो इस ईयर के रिसीट में वो ओपनिंग के असेट में रहेगा रिलेटेड टू प्रीवियस ईयर. अगर इस ईयर के पेमेंट सेट पे कुछ प्रीवियस ईयर का है तो ओपनिंग के लायबिलिटी में रहेगा पेबल बोल के.
डोनेशन, डोनेशन के बारे में कुछ लिखा है क्या? डोनेशन रिप्रेजेंट्स डोनेशन फॉर द बिल्डिंग फंड, वी विल एड इन द बिल्डिंग फंड, लाइबिलिटी में एड करेंगे, ठीक है? स्पेसिफिक डोनेशन इज अ लाइबिलिटी, लाइफ मेंबरशिप फीस आगमन करके, राइट? ये हमारा इंसल्ट है, ये इंसल्ट है. लीगेसी इज लाइफ मेंबरशिप फीस आर ऑलवेज एंड ऑलवेज कैपिटलाइज इन योर 12th. तो ऐसे वो क्यों लिखते हैं जैसे हमें पता नहीं? ठीक है, देन आगे आगे, हॉस्पिटल रेवेन्यू इनकम, मेडिसिन एक्सपेंस, ऑनरियम टू डॉक्टर, ऑनरियम फीस पेड टू डॉक्टर इज एक्सपेंस, एम्बुलेंस मेंटेनेंस इज एक्सपेंस, हॉस्पिटल इक्विपमेंट परचेस इज असेट, फर्नीचर परचेस असेट, फिक्स डिपॉजिट परचेस्ड असेट, एंड सब पेमेंट होने के बाद क्लोजिंग असेट. सो मुझे रिसेंट पेमेंट में क्या मिला है? ओपनिंग का एक कैश बैलेंस मिला है एंड आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन मिला है, दोनों असेट के है. पेमेंट साइड पे कुछ अभी तक नहीं दिखा है कि कुछ प्रीवियस ईयर का है, इंफॉर्मेशन में देखते हैं. आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन फॉर दिस इज करंट ईयर, एड इन इनकम एड इन असेट, सो 190,000 प्लस 10,000 शुड बी योर इनकम, 190,000 प्लस 10,000 शुड बी योर इनकम. अगेन हॉस्पिटल इक्विपमेंट एंड फर्नीचर परचेस्ड ऑन 1st October 12, ये दोनों जो परचेस किए हैं मिड ऑफ द ईयर परचेस किए 1st October को, ये दोनों जो परचेस किए 1st October को परचेस किए, मतलब उनपे 6 months का डेप्रिसिएशन आएगा, एंड बोथ वर टू बी डेप्रिसिएट एट द रेट ऑफ 20% पर एनम. 20% पूरे साल का, तो 6 months का कितना? 10%. 20% पूरे साल का, तो हाफ ईयर का कितना रहेगा? 10%. तो हॉस्पिटल इक्विपमेंट के 6,000 डेप्रिसिएशन आएगा एंड फर्नीचर पे 5,000 डेप्रिसिएशन आएगा. स्टाफ सैलरी फॉर द करंट ईयर आउटस्टैंडिंग, एड इन एक्सपेंस एड इन लाइबिलिटी, ठीक है? सो ये जो सैलरी पेड है आपकी, कुछ लिखा है क्या? अरे पेमेंट था ही नहीं, सो जो भी है वो पेएबल है. पेमेंट साइड पे सैलरी कुछ नहीं है, सो वी विल एड इन एक्सपेंस, वी विल एड इन लाइबिलिटी 15,000 एट द बिगिनिंग ऑफ द ईयर. The hospital had the following asset liability: land 5 lakhs, investment 1 lakh, bank loan 4 lakh, ambulance 2,05,000, and capital fund at the beginning of the year is 4,35,000. ठीक है? We will prepare opening balance sheet. Everyone, working note. Be prompt. वर्किंग नोट, ठीक है? एवरीवन वर्किंग नोट. ओपनिंग बैलेंस शीट, as on 1st April 2012 T form में बैलेंस शीट करेंगे. ओपन राइट, उन्हें नीचे बैलेंस दे, देखो लैंड ऑफ 5 lakhs टैली होनी चाहिए अपने आप, इन्वेस्टमेंट्स ऑफ 1 lakh, बैंक लोन लाइबिलिटी ऑफ 4 lakhs, एम्बुलेंस ऑफ 2,05,000. एम्बुलेंस ऑफ 2,05,000, ठीक है? कैपिटल फंड भी उन्होंने हमें दिया है 4,35,000. इट्स गुड हैबिट, बिकॉज जब आप इंटर सीपीटी बोल रहा हूं, फाउंडेशन वगैरह करोगे, तब आपको ये हैबिट बहुत अच्छी रहेगी टू प्रिपेयर ओपनिंग बैलेंस शीट, ठीक है? 4,32,000.
देन रिसेंट पेमेंट में कुछ चीजें एडजस्टमेंट में देंगे रिलेटेड टू ओपनिंग, कोई चीजें रिसेंट पेमेंट से आइडेंटिफाई करनी है. कैश एट बैंक या कैश इन हैंड 12,000, कैश इन बैंक 12,000. एन आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन मिनिमम होना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए सर, उससे ज्यादा तो नहीं हो सकता, मिनिमम होना चाहिए 15,000. कैश एंड बैंक बैलेंस 12,000, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन 15,000, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन 15,000, ठीक है. आगे नाउ योर बैलेंस शुड टैली, मतलब आप बराबर कर रहे हो. 8,32,000 माय ओपनिंग बैलेंस शीट अस लाइबिलिटी साइड टोटल है. ओके 15, 20, 32, राइट. 5 + 1 = 6, 6 + 2 = 8. 8,32,000 is your right asset side total, liability side total. So your balance sheet is tallied. ठीक है. अरे उन्होंने capital fund देना ही नहीं चाहिए, फिर भी हम निकाल सकते हैं, यही मैं बोल रहा हूं. इतना confidence होना चाहिए ना. चल examiner ने capital fund नहीं दिया तो भी चलेगा. अच्छा प्रेम, is there any doubt? You raise the hand. If yes, then I will unmute you. Okay. कोई problem नहीं, अगर है तो you can raise the hand always. ठीक है. So should be in position कि हम अगर हमें capital भी नहीं देते ना तो भी हम करेंगे, हम ढूंढेंगे. Single entry में 11th में याद है कैसे missing figure capital ढूंढते थे. Similarly, now right answer ढूंढना है. चलो ठीक है. एंड देन ठीक है, लेट्स स्टार्ट. So, income and expenditure account. इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, ठीक है. बैलेंस शीट, क्लोजिंग बैलेंस शीट. डेबिट इज एक्सपेंडिचर साइड, क्रेडिट इज इनकम साइड. क्रेडिट्स आर लाइबिलिटीज, असेट्स आर डेबिट. Then, except opening cash in this opening cash cancel हो जाएगा. 12,000. ओ मैंने कुछ अलग लिखा है क्या? फिर 12,000 होना चाहिए, मेरा कैसे टैली हुआ फिर? सब्सक्रिप्शन है क्या? हाँ वही मैं बोल रहा हूं.
गलत। हाँ देखो 12,000 ओपनिंग कैश यहाँ पे कैंसिल हो गया, सब्सक्रिप्शन भी कैंसिल हो जाएगा, 15,000 भी कैंसिल हो जाएगा, कहाँ पे? यहाँ पे। ठीक है, हम उसको ठीक से लिखेंगे। लेट्स स्टार्ट। ये बैंक लोन है, बैंक लोन। चलो कैपिटल फंड 4,32,000, बैंक लोन 4 लाख इनर कॉलम में। ओपनिंग बैलेंस 4,32,000, बैंक लोन, बैंक लोन इज 4 लाख। इंटरेस्ट के बारे में कुछ लिखा नहीं बैंक लोन के, लिखा है क्या कुछ इंटरेस्ट 10% 12% होना चाहिए ना कुछ ना कुछ, बट नहीं लिखा है तो जाने दो, इग्नोर दैट। आगे लैंड 5 लाख, इन्वेस्टमेंट 1 लाख। लैंड 5 लाख, लैंड को तो कभी डेप्रिसिएट नहीं करना होता है बिकॉज इट इज इनडेफिनिट लाइफ। उसके बाद इन्वेस्टमेंट 1 लाख, देन या इन्वेस्टमेंट में बाहर लिख देता हूं। नेक्स्ट, उसके बाद एम्बुलेंस 2,05,000, एम्बुलेंस 2,05,000, एम्बुलेंस। ठीक है, आगे कैश इन हैंड कैंसिल हुआ है, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन प्रीवियस ईयर कितना है, प्रीवियस ईयर का 15,000। आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन प्रीवियस ईयर 15,000। ठीक है, ओपनिंग बैलेंस शीट एक जगह पे गई। नाउ रिसेंट पेमेंट टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, 12,000 कैंसिल हुआ है, सब्सक्रिप्शन 2,35,000 बाय सब्सक्रिप्शन रिसीव। टू लैख थर्टी फाइव थाउजेंड। देन डोनेशन 1,10,000 कैपिटल फंड, वो बिल्डिंग फंड के लिए डोनेशन है तो लाइबिलिटी में ऐड होगा, डोनेशन फॉर बिल्डिंग फंड, बिल्डिंग फंड अलग, कोई ओपनिंग में बिल्डिंग फंड नहीं है, नहीं तो उसमें ऐड करके लिखता। अगर ओपनिंग में बिल्डिंग फंड होता तो उसमें ऐड करके लिखते हैं, वैसे कुछ नहीं है। सो डोनेशन फॉर बिल्डिंग फंड इज 1,10,000 और फिर लाइफ मेंबरशिप फीस 50,000 है, कैपिटल फंड में ऐड करेंगे प्लस लाइफ मेंबरशिप फीस। आगे हॉस्पिटल रिसीव्स इनकम आएगा 3 लाख, हॉस्पिटल रिसीव्स इज 3 लाख। Then, आगे मेडिसिन्स 20,000 एक्सपेंडिचर, मेडिसिन्स 20,000। देन ऑनोरियम टू डॉक्टर्स 1,50,000,
150,000. Then ambulance maintenance 88,000. Ambulance maintenance is 88,000. Then again, hospital equipments purchased asset mein aayega 60,000. Inner column 60,000. Then again, furniture purchase 50. Furniture 50. 60, 50 okay? Yes. Then fixed deposits 2 lakhs. Is 2 lakhs. FD 2 lakhs. Then again, sub payment होने के बाद cash 1,39,000. Sub payment होने के बाद 1,39,000 is the balance. Then again. Next. Outstanding subscription वगैरह end में करेंगे, रहने दो. Subscription सबसे end में करते हैं. Hospital equipments and furniture purchase at the mid of the year and both are to be depreciated at the rate of 20% less. Depreciation at the rate of 20% for 6 months. For 6 months. For 6 months. Come 6,000. Bachega. Less furniture pay bhi depreciation at the rate of 20% for 6 months. ठीक है. 5,000. So 6,000 and 5,000 is the depreciation. 6,000 and 5,000. So they have given the note. Obviously we have to depreciate na. ठीक है. Depreciate करना पड़ेगा ना. क्या लिखा है पढ़ो ना. Right. Both assets were to be depreciated. To be depreciated. ठीक है. नहीं किया तब कर रहे हैं. To. फाउंडेशन जैसा नहीं रहेगा. ट्वेल्थ है. फाउंडेशन है. फाउंडेशन का लॉजिक ट्वेल्थ में लगाओगे तो ट्वेल्थ खड्डे में जाएगा. ट्वेल्थ के लिए कोई लॉजिक नहीं होता है. ठीक है. टू डेप्रिसिएशन ऑन हॉस्पिटल इक्विपमेंट 6,000. Hospital equipment 6,000. Inner column 6,000. And then furniture 5,000.
11,000. Then again, next 6 and 5. Okay, next light membership fees to be capitalized. हमने कर दी. Donations represent building for building fund के लिए liability में अलग से लिख दिया. Salary, staff salary for the current is outstanding 15,000. Add in expense 2. Staff salary. Add in expense, add in liability. ठीक है, आउटस्टैंडिंग स्टाफ सैलरी 15,000. देन नेक्स्ट आगे एडजस्टमेंट 6 एंड एडजस्टमेंट 7 इज द इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू ओपनिंग बैलेंस शीट. अब सब्सक्रिप्शन करना है, बाय सब्सक्रिप्शन से लेस. दो चीजें माइनस करते हो, दो चीजें ऐड करते हो. सब्सक्रिप्शन रिसीट से दो चीजें माइनस करते हो, दो चीजें ऐड करते हो. कौन से दो चीजें माइनस करते हो? प्रीवियस ईयर का नेक्स्ट ईयर का. ऐड करते हो ऑलरेडी रिसीव्ड प्लस रिसीवेबल माइनस रिसीव्ड फॉर. प्रीवियस ईयर रिसीव्ड फॉर नेक्स्ट ईयर. रिसीव्ड फॉर प्रीवियस ईयर देखो 11 12 का 15,000. रिसीव्ड फॉर प्रीवियस ईयर, रिसीव्ड फॉर नेक्स्ट ईयर 30,000. So, वहां से आपको डायरेक्टली पता चलेगा. ठीक है, 13,000, 14,000 का कितना है देखो 30,000. Therefore, उधर देखिएगा 1,90,000 of the current year. ढूंढो मत, उधर लिखा है plus already received in the previous year. है क्या कुछ already received in the previous year? In previous year zero. ये कहां पे होता है? ये होता है opening liability में होता है. कहां पे रहता है? Opening liability में received advance होता है. है क्या रिसीव्ड एडवांस ओपनिंग लायबिलिटी में? नहीं. देन आगे नेक्स्ट आगे लिखा है आउटस्टैंडिंग फॉर करंट ईयर. सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग फॉर करंट ईयर 10,000. एड इन इनकम, एड इन असेट. एड आउटस्टैंडिंग फॉर करंट ईयर, आउटस्टैंडिंग फॉर करंट ईयर 10,000. So it is 2 lakhs. Subscription income is 2 lakhs. ठीक है, इसका माइनस फ्रॉम इनकम माइनस फ्रॉम ओपनिंग असेट. रिसीव्ड है ना जीरो. देन रिसीवेबल रिसीव्ड हो गया तो कोई टेंशन नहीं. रिसीव्ड फॉर नेक्स्ट ईयर माइनस फ्रॉम इनकम एड इन लाइबिलिटी. क्लोजिंग लाइबिलिटी में आएगा सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड एडवांस. For next year. Subscription received advance for next year 13,000, 14,000, which is subscription received advance for the next year 13,000, 14,000 is 30,000. Next. Aage. ऑलरेडी रिसीव्ड इन द प्रीवियस ईयर. ये तो ओपनिंग लायबिलिटी में से आता है, कुछ नहीं है. आउटस्टैंडिंग फॉर करंट ईयर रिसीवेबल है. एड इन इनकम, एड इन असेट. ये नेक्स्ट ईयर के रिसीव साइड पे रहेगा. होपफुली दिस 10,000 विल बी इन द नेक्स्ट ईयर रिसीव साइड. ऑल एडजस्टमेंट्स आर डन, ऑल एडजस्टमेंट्स आर डन. देयरफॉर सब्सक्रिप्शन
इनकम 2 लाख, हॉस्पिटल रिसीट 3 लाख, टोटल इनकम से टोटल इज 5 लाख। फाइव लैक्स माइनस ऑल दीज थिंग्स, ओके लेट मी चेक, 000000000000000, यहां पे भी 000000 चाहिए, मतलब 000, देन 0089 9 + 5 = 14 14 + 6 = 20, जीरो रहेगा, 2 कैरी फॉरवर्ड होगा, 2 + 2 = 4 2 + 2 = 4 4 + 5 9 9 + 8 9 + 8 17 + 1 18 18 + 1 19 19 19 + 1 20, जीरो रहेगा, 2 ऊपर जाएगा, 3 3 + 2 5, 2,16,000 should be my surplus, perfect, 2,16,000 is surplus। देखो मैं कैसे कैलकुलेट करता हूं, मैं डायरेक्टली वैल्यू ढूंढता हूं कि कितना ले लूं सो नीचे का आंसर आ जाए, ऐसे करने का, दैट विल सेव टाइम, थोड़े प्रैक्टिस से हो जाएगा। सरप्लस ऐड अप, सरप्लस टू लाख सिक्सटीन थाउजेंड, सो 000000 तो ऐसे भी दिख रहा है मुझे, 82 88 98, आई थिंक 6,98,000 प्लस ऑल दिस 000000 3 टाइम 0, देन 8 8 + 5 13, 3 कैरिड, 13 + 1 1 कैरिड, 10 11, ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड, गुड 12,50,000, ट्रिपल, हर जगह पे 000000 है, तो नीचे भी 000000 आएगा, देन 4 5 9 9 + 9 18 18, ये बाहर लेना है, 18 + 5 = 23 23 23, 2 कैरिड, 7 11 12 + 3 15, 1 कैरिड, 7 8 8 + 1 9 9 11 12, 12,50,000, 12,53,000, लिया लिया मैंने, हाँ वो समझ आया, वो डिफरेंस आ रहा था ना, क्लिक हुआ कि मैंने लेना बाहर नहीं लिया था, ठीक है, चलो लिखो ठीक से, मैं वीडियो 2 मिनट हाई कर रहा हूं,
ठीक है हो गया टैली। एक एनीवन हैज डाउट्स टिल नाउ? ओके,